भैया सांसद महोदय आए और ट्रेन संचालन का निमंत्रण लाए। सो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है स्पर्श और आप देख रहे हैं ब्लॉगर स्पर्श यूट्यूब चैनल। काफ़ी टाइम से आप लोग कमेंट्स कर रहे थे कि भाई लखीमपुर खीरी रेलवे स्टेशन की अपडेट दो। लेकिन भाई आपको मैं क्लियरली आज की इस वीडियो में बता देता हूँ पहले ही कि भाई कोई भी वर्क रिलेटेड इतनी बड़ी अपडेट कोई निकल के नहीं आ रही, ना कोई खास अपडेट निकल के आ रही है। हाँ, छोटी मोटी जो खबरें निकल के आ रही हैं वर्क रिलेटेड अपडेट्स, एक छोटे से सिनेमैटिक शॉट्स के जरिए आपको बताने की कोशिश करूँगा सारी अपडेट। उसके बाद जो हमारे माननीय लखीमपुर खीरी के सांसद महोदय श्री अजय मिश्र जी का जो इंस्पेक्शन हुआ लखीमपुर खीरी रेलवे स्टेशन पर अभी रिसेंटली कुछ दिनों में, उसमें उन्होंने क्या क्या यहाँ पर इंस्पेक्शन किया और क्या क्या उसके बाद निकल के आ रही ट्रेन संचालन को लेकर, या उन्होंने क्या कहा है ट्रेन संचालन को लेकर, सब पर डालते हैं आज एक नज़र आज की इस वीडियो में। और हालांकि बात पहले प्रेस मीडिया की तरफ से जारी कर दी गई है, लेकिन ये वीडियो थोड़ी लेट आ रही है, लेकिन इसमें हम थोड़ा डिटेल में बात करेंगे उस टॉपिक पर। चलिए शुरू करते हैं। और वीडियो अगर पसंद है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, चैनल को अभी से ही सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए। फ्रेंड्स, सांसद महोदय जब हमारे इंस्पेक्शन कर रहे थे तो उस समय उनका कहना ये था कि इतने दिनों से हमारे ADRM सर और जितने बड़े अधिकारी हैं सबका इंस्पेक्शन हो चुका है, लेकिन तब भी ट्रेन संचालन शुरू नहीं हुआ। उसके बाद उनका इंस्पेक्शन हुआ तो उनका कहना ये था, उन्होंने जो यहाँ पर बातों पर ध्यान दिया वो कुछ इस प्रकार बातें थी, जैसे कि यहाँ पर जो हमारी बेंचेस पड़ी हुई हैं उनमें कुछ थोड़ा सा गैप था, तो उन बेंचेस की गैपों को सही करने का निर्देश दिया। उसके अलावा जो हमारे स्टेयर्स हैं, जो हमारी कई बेंचेस उनको कुछ क्रैक भी मिले, टूटी भी मिली, तो ये सारी बहुत सारी खामियां उनको देखने को मिली। और बाकी पार्किंग एरिया का वर्क हो ही रहा है, वो तो मैंने आपको दिखाया।
और बाकी पार्किंग एरिया का वर्क चल रहा है काफ़ी तेज़ी से। हालांकि इस समय एट दी प्रेजेंट टाइम अगर हम बात करें तो बारिश हो रही है, तो उसकी वजह से थोड़ा सा पार्किंग एरिया को बनाने में टाइम लग रहा है, लेकिन देखा जाए तो लगभग लास्ट लेयर लगानी बाकी, डामर बनाना बाकी है, इंटरलॉकिंग जो भी लगता है। खैर, इसके अलावा अगर हम बात करें तो सांसद महोदय का कहना ये है कि अगर मैलानी की बात करें तो मैलानी तक लगभग 2 महीने, देखिए एवरेज 2 महीने मान लीजिए वो कितना वर्क अभी बचा हुआ है। हाँ, लखीमपुर के लिए उन्होंने कहा है कि अभी 15 अगस्त तक हर हालत में ट्रेनों का संचालन शुरू हो जाएगा। उनका कहना है साफ साफ कि 15 अगस्त तक लखीमपुर से लखनऊ डायरेक्ट ट्रेनें दौड़ेंगी। तो अब ये तो देखना होगा कि क्या ट्रेन संचालन कब से शुरू होता है, 15 अगस्त के अंदर। हालांकि ये बात कंफर्मली कहा जा सकता है क्योंकि सांसद महोदय ने खुद ये बात कही है कि 15 अगस्त के अंदर ट्रेन संचालन शुरू हो जाएगा। तब ये देखना, अभी डेट कोई ऑफिशियली डेट नहीं तय की गई है, ना कोई खबर आ रही है कि इधर ही अगस्त के स्टार्टिंग में ट्रेन संचालन शुरू होगा या लास्ट में ट्रेन संचालन शुरू होगा। जैसा भी होगा आपको बता दिया जाएगा। फिलहाल ये मान लीजिए कि 15 अगस्त के अंदर ट्रेन संचालन शुरू होने की उम्मीदें हैं, और हो सकता है, ये मेरा आइडिया है, हो सकता है कि 15 अगस्त को ही पहला इनॉग्रेशन हो जाए, क्योंकि उस दिन हमारा स्वतंत्रता दिवस है। हो सकता है एक इनॉग्रेशन भी हो जाए, ये मेरा आइडिया कहता है, बाकी पता नहीं आगे का। तो हो सकता है पहले ही हो जाए, हो सकता है 15 अगस्त को ट्रेन संचालन शुरू हो, तो देखना होगा। तो अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को भी दबा दीजिए। तब तक के लिए बने रहिए। बस, थैंक यू वेरी मच।